अच्छा, पता है आप लोगों को आज हम क्या किए थे? आज ना हम हैप्पी के सामने एक डिमांड रखे थे कि तुम ना हमको व्हाइट सॉस पास्ता बना के खिलाओ, जो कि वो बहुत ही अच्छा बनाती है। ये डिमांड देने के बाद हम ना जाकर के चुपचाप अपने रूम में बैठ गए थे। बाकी के जो काम थे मेरे वो हम कंप्लीट कर रहे थे, और एक नहीं दोनों बहनों को ना हम काम पे लगा दिए थे। एक तो व्हाइट सॉस पास्ता मेरे लिए बना रही थी और दूसरे उस व्हाइट सॉस पास्ता को बनते हुए रिकॉर्ड कर रही थी। और वैसे मैं आप लोग को बता दूं, ये जो डिमांड वाली डील है ना, ये बहुत ही पहले हो चुका था। वैसे पास्ता तो हैप्पी बना रही है, लेकिन एक टिप हम आपको दे देते हैं, जब भी आप बटर के बाद मैदा रखना तो उसको विस्कर से ही विस्क करना, ताकि लम्स ना बने। हैप्पी ने अपने हाथों से ही मुझे इसको टेस्ट कराया, ये बहुत ही टेस्टी बना था। कि बाय।